हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। तो आज मैं लेकर आया हूँ रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग इस स्पीकर का। देख सकते हैं स्क्रीन पे आप। तो आइए इसका हम अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसकी क्वालिटी। तो वीडियो को पूरा वॉच करें और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो आइए मैं इसे फट से अनबॉक्सिंग करता हूँ। ये देखिए बॉक्स ओपन हो गया है। ये हमारा स्पीकर है, 3 इंच में है, 8 ओम 30 वाट। ये क्या है? अच्छा, ये हमारा बिलिंग एड्रेस है। आप देख सकते हैं टोटल 379 का है। 299 का एक स्पीकर है और 80 रुपये डिलीवरी चार्ज भी लगा है इसमें। तो टोटल हो गया 379। देखते हैं कैसा है। बहुत पसंद आ गया था मुझे, इसलिए मैंने मंगवाया है और सोचा वीडियो भी बना लूँ। ये तो नहीं लग रहा है। अच्छा, ये इसे निकालते हैं रैपर से। ये तो अलग है, मैंने जो ऑर्डर किया था उससे अलग ही है। खैर कोई नहीं, रिटर्न कर दूंगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने स्क्रीन पे दिखाया था कैसा। ये देखिए इस तरह का है और डैमेज भी है यहाँ से। अच्छा कोई बात नहीं, रिटर्न कर दूंगा। ये देखिए मैंने ऐसा मंगवाया था, ऐसा दिखा रहा था अमेज़ॉन पे और निकला ऐसा। देखिए डैमेज भी है आगे की ओर से। तो इसे मैं रिटर्न कर दूंगा। और आ ही गया है तो साउंड टेस्ट भी कर लेते हैं। मैंने साउंड टेस्ट किया है, काफ़ी अच्छा बज रहा था। बस थोड़ा डैमेज है, इसलिए थोड़ा आवाज़ में थोड़ा डिस्टॉर्शन आ रहा था। मैंने पायनियर के कार स्टूडियो पे इसका साउंड टेस्ट किया था, काफ़ी अच्छा लाउड बज रहा था। ये देखिए मैंने ऑर्डर किया था ये कौन सा और दे दिया है कौन सा। देखिए डिलीवर आज ही हुआ है। ये देखिए ये मैंने ऑर्डर किया था और दे दिया है कैसा। हाँ तो मैं इसे रिटर्न कर दूंगा। आप भी मंगवाएं तो ध्यान दें। और मैंने तो कस्टमर केयर से बात भी कर लिया है। जब ये वीडियो अपलोड होगा उससे पहले मैंने बात भी कर लिया है। उन्होंने बोल रहा था कि ये रिटर्न नहीं होगा, रिप्लेसमेंट होगा। तो मैंने कैसे कैसे रिक्वेस्ट किया तो रिटर्न हो रहा है और पैसा मैं रिफ़ंड लूँगा। खैर कोई नहीं, मैं इसे कर दूँगा बाद में। आइए वीडियो की ओर चलते हैं। ये देखिए मैंने कार स्टूडियो पे इसका साउंड टेस्ट करना है। टोटल फुल वॉल्यूम है 62 और मैं 40 पे इसे प्ले करूँगा और फिर धीरे धीरे वॉल्यूम इंक्रीज करूँगा। तो आप हेडफोन का यूज करें बेटर साउंड क्वालिटी के लिए। बाय फ्रेंड, मिलते हैं अगले वीडियो में।